हरियाली तीज का सिंजारा जब सजन खुद लेके आए। सावन की फुहारें धरती को भिगो रही थी और राधिका की आंखों में मायके की छतें चमक रही थी। ये उसकी पहली तीज थी और जैसे ही माँ का फ़ोन आया, बिटिया अब के तीज हमें संग मनानी है, तू आजा। तो राधिका ससुराल से मायके लौट आई। वही आंगन, वही खिड़की, वही नीम का पेड़ और वही बचपन की सहेलियाँ। घर में राधिका को देखते ही माँ ने गोद में भर लिया। भाभियाँ हंसते हुए बोली, अब दुल्हन जी की तीज है, अब की तो झूला भी रेशम की डोरी का होगा। दीदी मेहंदी पीस रही थी और सहेलियाँ गा रही थी, लाली लाली चुनरी उड़ गई रे पवनवा में। तीज से एक दिन पहले घर के बाहर शोर हुआ, देखो देखो सिंजारा आ गया। पर जैसे ही राधिका बाहर निकली, उसका दिल धड़क गया। उसका पति आरव और साथ में उसका छोटा देवर चिराग सिंजारा लेकर खुद आए थे। आरव ने मुस्कुराते हुए कहा, सोचा था पहली तीज पर तुझे अपने हाथों से सिंजारा दूं, ताकि इस दिन की मिठास जीवन भर बनी रहे। थाली में रखी थी हरे रंग की रेशमी साड़ी, सोने की बाली, चांदी की पायल, हरियाली चूड़ियाँ, मेहंदी का सगुन और राधिका की पसंदीदा सौंठ पिन्नी की मिठाई। देवर चिराग ने चुटकी ली, भाभी अब इतनी सुंदर चीज़ें पहनोगी तो गांव की सब सहेलियां तो बस जलेगी ही। भाभियाँ हंसी, माँ की आंखें भर आई और राधिका बस देखती रही उस थाली को जिसमें गहनों से ज़्यादा प्यार, अपनापन और ससुराल का सम्मान रखा था। अगली सुबह हरियाली तीज का दिन। राधिका ने वही साड़ी पहनी, वही चूड़ियाँ, वही पायल, बालों में फूल लगाए, माथे पर सिंदूर की रेखा और झूले की ओर बढ़ी। सखियां गीत गा रही थी, झूला पड़ा रे अमरिया में, सखी सजनी झूले झूले। राधिका झूले पर बैठी और झूलते हुए ऊपर आसमान की तरफ देखा। दिल ही दिल में बोली, भोलेनाथ यही सौभाग्य, यही स्नेह, यही सम्मान हमेशा बनाए रखना। और झूला जैसे धीरे धीरे उसकी ससुराल, मायके, बचपन और भविष्य को एक साथ झुला रहा था। हरियाली तीज का सिंजारा सिर्फ साज सिंगार नहीं होता। जब उसे लेकर पति और देवर खुद मायके आते हैं तो बेटी को लगता है जैसे उसका रिश्ता अब सच्चे प्रेम और अपनत्व में बदल गया हो।